गाइस देख सकते हैं अभी तक ये 50 से रूसी को नहीं निकाल पाया है। और जो सा मैसी है वो पीछे बहुत जोर लगाता है, पता नहीं क्या मसला बने कर नीचे ज़मीन में खुडे मारने लग जाते हैं। आप हमें कमेंट में बताइए क्या मसला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मायनों में क्या है कमाल छिलो ते और लाद लेना धम्मी बाग सा सानू को इमरजेंसी है छिलो छिलो अब्दुल्ला जी जी खाली ए मैं झटका लगा गैस काम खराब है ऐसी कोई जिम्मेदारी आगे कहीं नु फोन कीता है हां भाई साहब कितना ते ओन फोन करे ना किसी ने ट्रैक्टर मंग मैं ले से ओए ओ मैं ले ची ने तो थोड़ा नहीं खाला वो भी नहीं है ये बिल्डिंग क्या हुआ ओ गाड़ी दा हेलो मार दिया क्या चलो हेलो अपना धंधा करो बड़ा टूरो नदी में बैठो यार हां मियां जी किथे हो ट्राली फाथी पई है ट्रैक्टर दो तरह चाहिए ओदा ट्रैक्टर आया खड़ोता उस तो ही नहीं हले ओदा नंबर कोई नहीं मेरे को तू फोन करो तो की आंदा हां मैं 10 मोड़ पहुंचती एला लाफा दे तो भेजे बना मुछ दोते ट्राली पे बैठी हो ट्राली दा होई गाय ना ये आ क्या प्रोजेक्ट एनी केड़ा मोबाइल ले हां मोबाइल ले केड़ा आ जेड़ा टोल गया पता नहीं